हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल आरपी गुरुकुल में। दोस्तों, बहुत सारे बच्चों की क्वेरीज थी कि अगर पैराग्राफ रिपीट कर दिया है तो क्या हम पास होंगे या फेल होंगे। दोस्तों, पहले तो हमें ये बात समझनी होगी कि आखिर एसएससी चेक कैसे करता है आपके लिखे हुए पैराग्राफ को। सो उसमें हमें चाहिए होते नंबर ऑफ़ की स्ट्रोक्स 1750, यानी 1750 हमें की स्ट्रोक्स टाइप करने होते हैं। उसमें स्पेस बार वगैरह सब इंक्लूड होता है, बैक स्पेस इंक्लूड नहीं होता है। ओके, तो 1750 अगर आपने की स्ट्रोक्स अगर टाइप कर लिए हैं तो उसके बाद जितने भी आपने की स्ट्रोक्स लिखे हैं ना, उन्हें गिना ही नहीं जाता है, आपके स्टार्टिंग के 1750 ही देखे जाते हैं। इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि एसएससी कोई पैराग्राफ देती है तो ज़रूरी नहीं कि वो 1750 ही आपके स्ट्रोक्स का होता है, उससे बड़ा ही होता है। तो आप तो पूरा टाइप करेंगे ना, वहाँ पे काउंट नहीं करने बैठेंगे कि ये 1750 है कि नहीं है, राइट। इसलिए अगर आपने फिर से कुछ एक्स्ट्रा टाइप कर दिया है तो उसको काउंट नहीं करेंगे, लेकिन 1750 तक अगर आपने कोई लाइन रिपीट कर दी है या कोई लाइन छोड़ दी है तो वो आपकी मिस्टेक्स में ज़रूर काउंट होगा। और जो लाइन छोड़ते हैं उन्हें कैसे नुकसान होता है, जो लाइन छोड़ते हैं उनका एरर एक तो ये काउंट होता है कि लाइन की पूरी वो मिस हो गई 1750 कैरेक्टर से, तो वैसे ही लेस हो गया, प्लस उसकी जगह जो लाइन रिप्लेस की जाती है वो भी एरर में काउंट होता है ना। और रिपीट की हुई लाइन भी एरर में काउंट होता है ना। तो स्टार्टिंग के 1750 के अकॉर्डिंग पूरी लाइन एरर में काउंट हो जाएगी आपकी। मेरा था नोएडा में एग्ज़ाम, सेक्टर 62 में लेनोवो का कीबोर्ड मिला था मुझे। सो वो उधर तो सारे कीबोर्ड लगभग अच्छे ही थे, टाइपिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। और डेस्क थोड़ा सा ऊंचा था बट उसमें भी कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, आप आराम से वहाँ पे अपना एग्ज़ाम दे सकते थे। और अगर आपकी क्वेरी के अकॉर्डिंग अगर आपने सेल्फ वेरिफिकेशन में मदर का नाम नहीं लिखा तो भी आपको फेल कर दिया जाएगा, बिकॉज सेल्फ वेरिफिकेशन का मतलब भी यही है कि आप वही पर्सन हो जिसने टाइप किया है ना। उसमें अगर आप मदर नेम की जगह अपना नाम लिख दोगे, इसका मतलब आपने वेरिफिकेशन में गलती कर दी है, यानी यू आर नॉट द सेम पर्सन, इसलिए आपको फेल कर दिया जाएगा। फाइन। और भी अगर आपकी कोई क्वेरी है कि जो भी एग्ज़ाम हुआ है उसमें कोई क्वेश्चन आपको आंसर नहीं मिल रहा कि क्या चीज़ है उसमें, या कोई और अदर डाउट है, कोई दिमाग में क्वेश्चन है आपसे या कोई मिस्टेक हो गई है, तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी और आपका हर एक डाउट सॉल्व करूँगी। और मेरे नंबर ऑफ़ जो की स्ट्रोक्स थे वो थे 1760, और आई थिंक इतने ही थे। और मेरी एक्यूरेसी जो है वो 98 99 100 यही रहती है। तो मुझे श्योर है कि इसके आसपास ही आपके नंबर ऑफ़ की स्ट्रोक्स रहने वाले हैं। अदर देन दैट आप पूछे कि इसका रिज़ल्ट कब तक आएगा, तो एसएससी जिस तरीके से काम कर रही है तो इसका जो रिज़ल्ट आने की गुंजाइश है विद इन 2 मंथ्स है। तब तक आप वेट कीजिए और नेक्स्ट एग्ज़ाम को तैयार करते रहिए। ये मत सोचिए कि आपका टाइपिंग टेस्ट अच्छा हो गया तो अब दूसरे एग्ज़ाम को पढ़ने के लिए ज़रूरी नहीं है। डीवी में भी बहुत सारे बच्चे निकल जाते हैं, कुछ भी हो सकता है आगे। जब तक फाइनली ज्वाइनिंग लेटर हाथ में ना आए ना, तब तक कीप प्रिपेयरिंग, कीप स्टडिंग, रुके नहीं आप में से बहुत सारे होंगे जिनका सीपीओ का या दिल्ली पुलिस का पेपर होगा, उनके लिए फिजिकल जाते रहे। माना बहुत ज़्यादा ठंड है लेकिन आप जाइए, सुबह उठिए, मेहनत करिए जब तक ज्वाइनिंग लेटर हाथ में नहीं आता। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। आप बता दीजिएगा अगर आपको कुछ जानना हो कमेंट सेक्शन में, और अगर बहुत ज़्यादा कमेंट में कुछ डाउट्स आए तो उसके लिए सेपरेट वीडियो भी बना दिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ठीक है देन।